दोस्तों, इस बंदे की दिल्ली में पढ़ाई चल रही होती है, लेकिन बीच में इसके पापा की तबीयत खराब हो जाती है और इस बंदे को फीस जमा करने के लिए पैसों की जरूरत पड़ती है। तो पापा को बीमारी की हालत के देख ये बंदा उदास हो जाता है और फीस जुटाने के लिए मुर्गी पालन करने लग जाता है, जो मुर्गियों को रखने के लिए पोल्ट्री फार्म बनाने लग जाता है और थोड़ी देर में इतना सुंदर पोल्ट्री फार्म बनाकर रेडी कर देता है, जिससे तो इस बंदे को लाखों रुपए का फायदा होने लगा और इसके पापा के इलाज के पैसे भी कमाने लगा। लेकिन इसे देखने से पहले अगर आप अपनी माँ से सच्चा प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट में अपनी माँ का नाम जरूर लिख देना। फिर ये बंदा ऐसा मुर्गी फार्म बनाता है और अपनी पढ़ाई की फीस जमा कर देता है।